हेलो दोस्तों, नमस्कार सभी को। पीएन मेडिकल लेक्चर में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके लिए लाया हूँ सभी प्रकार की सिरप क्या होती है, क्या काम होता है, क्या कॉम्बिनेशन होता है और किस काम में कौन सी सिरप यूज़ आती है। वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। आइए शुरू करते हैं वीडियो को। पहली सिरप है हमारी जोफर। इसके अंदर ओंडासेट्रोन नामक ड्रग पाया जाता है। इसका उपयोग उल्टी के लिए किया जाता है। दूसरे नंबर की सिरप है हमारी जिंकोविट। यह एक मल्टीविटामिन सिरप है। इसका उपयोग विटामिन और खनिज की कमी के उपचार के लिए किया जाता है और इम्यून सिस्टम को बढ़ाता है, साथ ही स्वास्थ्य में सुधार करता है। थर्ड नंबर पर आती है हमारी जेडेक्स सिरप। यह ड्राई कफ सिरप है। इसमें क्या क्या इंग्रेडिएंट रहते हैं? डेक्स्ट्रोमेथार्फन जो कि कफ सप्लीमेंट है। इसके साथ में क्लोराफेनिरामाइन जो कि एंटी हिस्टामाइन या एंटी एलर्जिक ड्रग है। इसका उपयोग सूखी खांसी से राहत देता है। फोर्थ है हमारी ओमनिकाल सिरप। यह कैल्शियम सप्लीमेंट है जो कि विटामिन के साथ आती है। इसका उपयोग कैल्शियम की कमी को दूर करता है। फिफ्थ नंबर पर आती है जिट डीएक्स सिरप। यह ड्राई कफ या सूखी खांसी के लिए उपयोग की जाती है। इसके अंदर डेक्स्ट्रोमेथार्फन और क्लोराफेनिरामाइन पाया जाता है। क्लोराफेनिरामाइन एंटी हिस्टामाइन ड्रग है और डेक्स्ट्रोमेथार्फन खांसी की इच्छा को कम करता है। इसका उपयोग सूखी खांसी के लिए किया जाता है। सिक्स्थ नंबर पर आती है जीट सिरप। यह कफ सिरप है जो कि खांसी के लिए उपयोग की जाती है। इसके अंदर पाया जाता है डाइफेंड्रामाइन, हाइड्रोक्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड एंड सोडियम साइट्रेट। इसका उपयोग खांसी के इलाज में किया जाता है। इसके साथ ही एलर्जी को ख़त्म करता है और बलगम को पतला करके खांसी के साथ बाहर निकालता है। फिर आती है हमारी सिनारेस्ट सिरप जो कि सर्दी और बुखार के लिए यूज़ होती है। इसके अंदर पैरासीटामोल, फेनाइलेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड और क्लोराफेनिरामाइन मिलेट पाया जाता है। पैरासीटामोल दर्द और बुखार में यूज़ होती है। फेनाइलेफ्रिन और क्लोराफेनिरामाइन एक एंटी एलर्जिक ड्रग है जो कि नाक बहना, छींके आना इसके अंदर प्रयोग की जाती है। इसका उपयोग सर्दी और बुखार के लिए किया जाता है। आठवें नंबर पर आती है हमारी टसिन DMR जो कि कफ सिरप है। इसके अंदर भी डेक्स्ट्रोमेथार्फन, सिट्रेजिन, फेनाइलेफ्रिन, एम्प्रोक्सोल, गाइफेनेसिन और सोडियम साइट्रेट पाया जाता है। सोडियम साइट्रेट एसिड को कम करता है, एम्प्रोक्सोल बलगम को पतला करता है और गाइफेनेसिन सांस लेना आसान करता है। 9वें नंबर पर आती है सुक्राल O। इसके अंदर सुक्राल फैट और ऑक्सीटासिन सस्पेंशन पाया जाता है। इसका उपयोग एसिडिटी, सीने में जलन और पेट के अल्सर के इलाज में किया जाता है। 10वें नंबर पर यूरिकाइंड KM6। इसके अंदर पोटेशियम साइट्रेट, मैग्नीशियम साइट्रेट, विटामिन B6 ओरल सॉल्यूशन पाया जाता है। इसका उपयोग गुर्दे की पथरी के लिए किया जाता है। 11वें नंबर पर आती है पिरिटोन जो कि एक एक्सपेक्टोरेंट सिरप है। इसके अंदर क्लोराफेनिरामाइन, मिलेट, अमोनियम क्लोराइड और सोडियम साइट्रेट पाया जाता है। इसका उपयोग सीने के जकड़न वाली सूखी खांसी के लिए किया जाता है। 12वें नंबर पर आती है P250 MF। इसके अंदर मेफेनेमिक एसिड और पैरासीटामोल पाया जाता है। इसका उपयोग दर्द, बुखार, सूजन आदि को ठीक करती है। 13वें नंबर पर आती है रेपिटस जिसके अंदर लिवोट्रोपोराजाइन पाया जाता है। इसका उपयोग सूखी खांसी के लिए किया जाता है। साथ ही इसका उपयोग डस्ट और इरिटेशन के लिए भी किया जाता है। 14वें नंबर पर आती है ओफ्लामेक सिरप। यह एक एंटीबायोटिक सिरप है। इसके अंदर ओफ्लैक्सिन नामक ड्रग पाया जाता है। इसका यूज़ बैक्टीरियल इन्फेक्शन जैसे खांसी, सर्दी, बुखार आदि को ख़त्म करता है। 15वें नंबर पर आती है ओफ्लामेक M। इसके अंदर ओफ्लैक्सिन जो कि एक एंटीबायोटिक ड्रग है और एक मेट्रोनिडाजोल यह भी एक एंटीबायोटिक ड्रग है। इसका उपयोग दस्त के लिए किया जाता है। इसके साथ ही यह कॉन्स्टिपेशन में सुधार करती है। 16वें नंबर पर आती है रेनिडोम O।
इसके अंदर मेगाल्ड्रेट, सिमेथिकोन, ऑक्सीटाकेन आदि पाए जाते हैं। इनका काम है एसिडिटी को कम करना और पेट के दर्द को ख़त्म करना। 17वें नंबर पर आती है रेबिमेक ओएस। इसके अंदर एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, एक्टिवेट सिमेथिकोन और ऑक्सीटाकेन सस्पेंशन पाया जाता है। इसका उपयोग एसिडिटी, सीने में जलन, कब्ज, पेट की सूजन और पेट खराब होने के इलाज के लिए किया जाता है। 18वें नंबर पर आती है मोम प्लस, जिसके अंदर मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, लिक्विड पैराफिन, सोडियम पिकोसल्फेट सस्पेंशन पाया जाता है। इसका उपयोग कब्ज, सूखा या कड़ा मल आना के इलाज में किया जाता है। 19वें नंबर पर म्यूकेन जेल, जो कि एनेस्थेटिक एंटासिड जेल है। इसका उपयोग एसिडिटी, पेट के अल्सर और सीने में जलन के इलाज के लिए किया जाता है। 20वें नंबर पर रेंटेक सिरप, इसके अंदर रेनिटिडिन ओरल सॉल्यूशन पाया जाता है, जिसका उपयोग एसिडिटी के लिए किया जाता है। 21वें नंबर पर एम्टूटोन सिरप आती है, जो कि एक आयुर्वेदिक मेडिसिन है। इसका उपयोग महिलाओं में यूज़ होती है जिसमें अनियमित मासिक धर्म आना शामिल है। 22वें नंबर पर आती है ओमी सिरप। यह एक एंटासिड सिरप है। इसके अंदर एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड और सिमेथिकोन पाया जाता है। इसका उपयोग पेट में बनने वाले एसिड को कम करता है, जिसके साथ ही हार्ट बर्न या अपचन आदि की समस्याओं को ख़त्म करता है। 23वें नंबर पर आता है नियो अल्कासिट्रोन सिरप। इसके अंदर डाइसोडियम हाइड्रोक्साइट्रेट पाया जाता है, जो कि यूटीआई इन्फेक्शन और गुर्दे की पथरी के लिए यूज़ की जाती है। 24वें नंबर पर आती है नीरी सिरप। यह एक आयुर्वेदिक मेडिसिन है, जो कि मूत्र मार्ग में कोई संक्रमण और पेशाब की जलन में तुरंत आराम देती है। 25वें नंबर पर आती है ओमनागोडिन सिरप, जो कि एक स्टेरॉइड है। इसके अंदर प्रेडनिसोलोन सोडियम फॉस्फेट नामक ड्रग पाया जाता है। इसका उपयोग एलर्जी, सूजन या नेफ्रोटिक सिंड्रोम और सीमेटिक डिसऑर्डर में यूज़ होती है। 26वें नंबर पर आती है मोक्सिकाइन सीवी सिरप। यह एक एंटीबायोटिक दवा है। इसके अंदर एमोक्सिसिलिन और पोटेशियम कार्बोनेट पाया जाता है, जो कि बैक्टीरिया के इन्फेक्शन को ख़त्म करती है। 27वें नंबर पर मेकपोड सिरप, जो कि एक एंटीबायोटिक है। इसके अंदर सेफोडोक्सिन प्रोक्सेटिल नामक ड्रग पाया जाता है। इसका उपयोग बैक्टीरिया को ख़त्म करता है, जैसे कि सर्दी, बुखार, खांसी आदि। 28वें नंबर पर मैक्स्ट्रा पी नामक सिरप आती है। इसमें पैरासीटामोल, फेनाइलेफ्रिन और क्लोराफेनिनामाइन ड्रग पाया जाता है। इसका उपयोग सर्दी और बुखार में किया जाता है। 29वें नंबर पर मोंटिकोप सिरप। इसका उपयोग एलर्जी सिम्टम्स जैसे सर्दी, छींके आना, खुजली होना, सूजन, आँखों में पानी आना आदि में किया जाता है। 30वें नंबर पर आती है लेक्टिहेप सिरप, जो कि कॉन्स्टिपेशन या कब्ज के लिए यूज़ होती है। इसका उपयोग इसके अंदर लैक्टिलोल मोनोहाइड्रेट नामक ड्रग रहता है, जो कि स्टूल को सॉफ्ट बनाता है और कब्ज से राहत देता है। ठीक है दोस्तों, ये सिरप का पार्ट 1 है। दूसरा वीडियो जल्द ही आने वाला है। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। मैं अभी एक सीरीज़ बना रहा हूँ, जिसमें मुझे 100 सिरप की एक सीरीज़ कंप्लीट करनी है। मुझसे जुड़ने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे कि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। धन्यवाद।